आज आज रिपोर्ट देने वाले की तरफ से भी बारिश की। लेकिन आज के दिन इतनी तेज बारिश हो रही है, इतनी तेज बारिश हो रही है, घर के अंदर आ रही है। देखिए अब मैं एक बार बताऊँ, शायद मुझे भी पड़ जाएंगे, किसी को नहीं पता। तो तब तक के लिए आप हमारा चैनल देखते रहें और सब्सक्राइब। आज आज रिपोर्ट देने वाले की तरफ से भी बारिश की। लेकिन आज के दिन इतनी तेज बारिश हो रही है, इतनी तेज बारिश हो रही है, घर के अंदर आ रही है। देखिए अब मैं एक बार बताऊँ, शायद मुझे भी पड़ जाएंगे, किसी को नहीं पता। तो तब तक के लिए आप हमारा चैनल देखते रहें और सब्सक्राइब।